तो का हाल बा भाई लोग, देखी लोग। ये 8.5 टन का मशीन ब्लू स्टार के ये लगा है कोल्ड रूम में। और इसका कंप्लेन आ रहा है कि कंप्रेसर 2 मिनट चल के ओवर हीट होकर ट्रिप हो जा रहा है। तो अभी इसको कंप्रेसर ठंडा करके इसकी कंटिन्यूटी वगैरह चेक कर रहे हैं। उसके बाद देखते हैं क्या होता है, बताएंगे वीडियो में। एंड तक बने रहें।